न्यू मॉडल बैगन का एसी ऑन होने के बाद में काम आने के बाद परेशान कर देता बेचारे, कोई भी परेशान नको हो। ठीक है ना, ये रिमोट है इसका, ये और ये और ये तीनों एक साथ 3 सेकंड के आसपास दबा के पकड़ना। जब जाके एसी ब्लिंक होना रुकता, उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले पे 100 नंबर्स तक काउंट होता, उसके बाद में एसी ऑन होता। आपको ओके है नहीं है बोल के अपने तरफ से चेक कर लेके। ठीक है ना, हैरान परेशान नहीं होना हमारे